take on the chapter, very interesting chapter, that is chapter number 2 of class 11 geography. The name of the chapter is Earth. So we will take in this chapter how Earth originated, how planets originated, how satellites were originated. So if you remember us nursery rhyme, which we always try to sing, that is Twinkle Twinkle Little Star. And we are very much curious in the childhood to know about what the star means. We look for the sky to look after that. So there are so many questions have been raised in our mind that time onwards. As a smaller child, so many questions can be raised, like how many stars are there in the sky. ये क्वेश्चन हम पूछते रहते थे बचपन में, कितने स्टार हैं मम्मी पापा से, how they come into existence, right? So this type of things we used to ask in a childhood, and what will be the end of the sky? ये भी हमारे लिए curiosity का क्वेश्चन था कि कहाँ पे end होता है sky? So many more such questions are still in our mind. So we used to ask our parents. So in this chapter we try to cover all your childish thoughts, whatever you are thinking in a childhood. So mainly how these twinkling stars were formed, that should be the question. That's the first question I raised, how these twinkling little stars were formed. And we will definitely read in the story of how Earth originated. That is the second question which is raised in your book and in this chapter, story of origin, and how Earth has been evolved, that type of things we are going to ask. The first topic of your book is origin of the Earth. So we have so many theories which has been given earlier, and later on lot of philosophies have been given, lot of hypotheses were given in this. So we have so many number of hypotheses. Hypothesis is that where law is not framed but concept is given. So we have so many philosophers, so many scientists, they given their own viewpoint on origin of the Earth. So we'll take on one by one for that. तो हम एक एक करके इनको लेंगे. सो फर्स्ट थ्योरी विच हैज़ बीन गिवन ऑन द ओरिजिन ऑफ अर्थ एंड प्लैनेट, दैट वॉज अ जर्मन फिलोसोफर नेम इमानुअल कांट. तो कांट साहब ने पहली थ्योरी दी, उसको रिवाइज किया गया इस थ्योरी को, और ये रिविजन किसने करी, देर वॉज अ मैथमेटिशियन, उनका नाम था लैपलेस. ही रिवाइज दिस थ्योरी इन 1796. सो वॉट दिस थ्योरी सेज, दिस थ्योरी इज ऑल्सो कॉल्ड एज नेबुलर हाइपोथेसिस. ये आपको बहुत दिमाग पर रखना है, नेबुला हाइपोथेसिस होता क्या है. नेबुला इज नथिंग एल्स बट इट इज़ अ क्लाउड ऑफ डस्ट पार्टिकल्स. तो जो डस्ट पार्टिकल्स, एक क्लाउड का फॉर्मेशन होना, दैट इज द मेन स्टोरी ऑफ दिस. सो हाइपोथेसिस मेनली कंसिडर दैट ऑल प्लैनेट्स विच वर देयर, दे वर मेनली फॉर्म्ड आउट ऑफ अ क्लाउड. सारे जितने भी आपके प्लैनेट्स हैं वो एक क्लाउड से बने हुए हैं, और किसी से नहीं, नेबुला से. The nebula is itself means cloud of material, right? And it is connected, all the planets are connected with when the sun is in youthful stage. So I will tell you in class 11th, like man, physical features also having its own age. जैसे नदियों की age होती है, वैसे ही आपके sun की age भी है, और उससे ये formation हुआ. That was the first theory which has been given. Then later on in 1900, there were the two people who were not satisfied with this theory. Unka naam tha Chamberlain and Moulton. So they gave another theory. What they told, that there was a wandering star. Ek wandering star hai, ghumta hua star, wo sun ke closer aata hai, ye bola gaya. Aur uska result kya hota hai jab us sun ke closer star aata hai, to what is the result? Ek cigar shaped मटीरियल बाहर निकलता है इन दोनों के बीच में, राइट? दिस विल बी सन, दिस विल बी स्टार. सो देर विल बी मटीरियल विच हैज़ बीन एक्सटेंडेड फ्रॉम दैट पार्ट, फ्रॉम द सोलर सरफेस. तो एक मटीरियल सा निकलता है सोलर सरफेस से, लेकिन उसके कुछ टाइम बाद स्टार मूव्ड अवे, स्टार वहाँ से चला जाता है, और जो मटीरियल रह जाता है दैट विल बी सेपरेटेड फ्रॉम द सोलर सरफेस. वो जिस मटेरियल है वो सोलर सरफेस से में अलग हो जाता है, और वो चारों तरफ रिवॉल्व करने लग जाता है सन के. बट इट इज़ वेरी वेरी स्लो प्रोसेस, इट्स नॉट वेरी फास्ट. ये प्रोसेस बहुत स्लो होता है, और उसके बाद वो प्लैनेट्स में कन्वर्ट हो जाता है. जब वो कंडेंस होता है तो वो प्लैनेट्स में हो जाता है.
राइट। देन देयर वाज अनदर फिलोसोफर, उनका नाम था सर जेम्स जीन्स। और उसके बाद वी हैव अनदर पर्सन, वी कॉल इट सर हेरोल्ड जेफरी। दे वर वेरी हैप्पी विद दिस थ्योरी एंड दे सपोर्टेड दिस थ्योरी। तो इन लोगों ने इस थ्योरी को सपोर्ट करना शुरू किया। सो दैट वॉज ऑल्सो द स्टोरी। सो दिस आर द टू पीपल हु सपोर्टेड दिस थ्योरी। एंड लेटर डेटेड द आर्ग्यूमेंट्स होने लगे, डिबेट्स होने लगे, राइट। एंड दे कंसिडर दिस स्टार एंड सन इज बेसिकली कंपेनियन, दे बोथ वर टुगेदर, को एग्जिस्ट करते थे, ऐसा बोलने लग गए वो लोग। और इस आर्ग्यूमेंट को हम लोग बाइनरी थ्योरीज भी बोलते हैं। वेन टू थिंग्स आर कॉमन, सन एंड स्टार, दे टॉक अबाउट, सो दिस थ्योरीज आर कॉल्ड बाइनरी थ्योरीज। देन देर वॉज अनदर पर्सन इन 1950, हिज नेम वॉज ऑटम स्किम्ड, दैट दिस पर्सन वॉज फ्रॉम रशिया, एंड कार्ल विंसिस्कर, दैट फ्रॉम जर्मनी। तो दे रिवाइज द थ्योरी विच हैज बीन गिवन ऑफ नेबुला हाइपोथेसिस, बट देयर डिटेल वॉज क्वाइट डिफरेंट। सो मेनी थ्योरीज वर गिवन फॉर दैट। और वॉट दे कंसिडर, उन्होंने क्या कंसिडर किया, दे कंसिडर दैट सन इज सराउंडेड बाई सम सोलर नेबुला। ये जो सन था वो स्टार से सराउंड नहीं था, इट इज सराउंडेड बाय सम सोलर नेबुला, एक क्लाउड सोलर सिस्टम में था, जिसको हम सोलर नेबुला कहते हैं। एंड वॉट इट कंटेन्स दैट सोलर नेबुला, वॉट इट कंटेन्स, इट कंटेन्स द गैसेज विच आर एक्चुअली देयर इन द सन, हाइड्रोजन एंड हीलियम। एंड दे आर टेलिंग दैट दिस सोलर नेबुला कंसिस्ट ऑफ टू एलिमेंट्स, वन इज हाइड्रोजन एंड वन इज हीलियम। एंड दे कॉल इट एज अ डस्ट, दे कॉल इट एज अ डस्ट पार्टिकल। उन्होंने हाइड्रोजन हीलियम को डस्ट का नाम दे दिया। सो आई टोल्ड यू इन स्टार्टिंग ओनली दैट व्हाट नेबुला मींस, नेबुला इज नथिंग एल्स बट इट्स अ क्लाउड ऑफ डस्ट पार्टिकल। सो व्हाट दिस डस्ट मींस, हेयर डस्ट मींस आई एम टॉकिंग अबाउट हाइड्रोजन हीलियम। सो व्हेनेवर दिस प्रोसेस विल द सन भी है, सोलर मटीरियल भी है, सो व्हाट विल हैपन आफ्टर सम टाइम, देयर वाज अ फ्रिक्शन बिटवीन दिस सोलर मटीरियल एंड फ्रिक्शन होगा एंड देन कोलिजन, आपस में टकराएंगे पार्टिकल्स। और उसके बाद वी कम अक्रॉस विद अ डिस्क शेप क्लाउड। आई टोल्ड यू इन द स्टार्टिंग शिगार शेप, नाउ इट इज अ डिस्क शेप। व्हाई इट हैपन, ड्यू टू फ्रिक्शन एंड कोलिजन ऑफ पार्टिकल्स, दैट्स द रीजन व्हाई देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ डिस्क शेप क्लाउड। एंड प्लैनेट्स वर फॉर्म्ड हेयर बट बाय द प्रोसेस ऑफ एक्रेशन, एक्रेशन का मतलब होता है इकट्ठे होना, right? So the this process has been there, right? So this was the theories have been given and around 1900, but later on so many modern theories are also been there now. So we have so many scientists in later period, they try to give the theory about how universe originated. Planets ki baat to hum baad mein karenge, pehle to universe ki baat karni padegi na. तो वी दे स्टार्ट थिंकिंग अबाउट द प्रॉब्लम्स ऑफ ऑरिजिन ऑफ यूनिवर्स, राइट, कि व्हाट हाउ अर्थ इज देयर एंड हाउ प्लैनेट्स नाउ एग्जिस्ट, व्हाट इज द स्टोरी बिहाइंड दिस। सो दे आर ट्राइंग टू एक्सप्लेन दिस। सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर आर्गूमेंट थ्योरी का होता है कि हाउ प्लैनेट्स वर फॉर्म्ड, जो आज हम लोग प्लैनेट्स को देखते हैं, तो दैट थ्योरी इज मेनली ऑन वेरी इंपॉर्टेंट थ्योरी, दैट इज कॉल्ड बिग बैंग थ्योरी। स्टिल इट इज एग्जिस्टिंग, राइट, ये आज भी एग्जिस्ट करती है बिग बैंग थ्योरी। सो मेनी एक्सपेरिमेंट्स आर कैरिड आउट टू प्रूव दिस बिग बैंग थ्योरी। बहुत सारे हमारे एग्जाम्पल्स भी हैं एंड दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सपैंडिंग यूनिवर्स। यूनिवर्स का एंड नहीं होता है, इट इज एक्सपैंडिंग डे बाई डे। सो दैट हाइपोथेसिस आर ऑल्सो देयर, यूनिवर्स, हाउ यूनिवर्स इज एक्सपैंडिंग। सो देयर वाज अ पर्सन कॉल्ड एडविन हबल, उनका नाम था एडविन हबल इन 1920। सो ही प्रोवाइडेड एविडेंस, अगर आप ये बोल रहे हो कि यूनिवर्स का एक्सपेंशन होता जा रहा है तो यू हैव टू गिव द एविडेंस। देन ही टोल्ड द एविडेंस हाउ यूनिवर्स इज एक्सपेंडिंग। तो उन्होंने इस बात को बताने की कोशिश की हाउ यूनिवर्स एक्सपैंड हो रहा है। तो व्हाट ही टोल्ड, एज द टाइम पासिस सो मेनी गैलेक्सीज आर देयर इन यूनिवर्स। तो हमारी भी बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, हमारी जो गैलेक्सी है उसका नाम मिल्की वे है। तो एज टाइम पासिस गैलेक्सीज मूव फर्दर एंड फर्दर अपार्ट, तो एक गैलेक्सी दूसरी गैलेक्सी से दूर होती चली गई। सो एक गैलेक्सीज का दूर होने से क्या हुआ, तो ही फाइंड एन एक्सपेरिमेंट एंड ट्राई टू फाइंड आउट
How, why this expanding of universe? What does this word mean? आपने कह तो दिया expanding of universe, but what does it mean? So if you take example of, then he tried to explain through evidence. Then he given the example of balloon. अगर balloon पे जब उसको फुलाया ना हो, उस पर mark करो, तो आपको दोनों points बड़े closer लिखते हैं, right? तो he consider this balloon as galaxy, right? देर इज़ ए बलून, छोटा सा बलून, उसके बाद जब उसको आप इन्फ्लेट करते हो तो उसका साइज बहुत बड़ा हो जाता है. तो जो पॉइंट अब तक आपको बिल्कुल क्लोजर दिख रहा था, अब वो एक पॉइंट इधर दिखेगा, एक पॉइंट इधर दिखेगा. सो डैट वे ही ट्राई टू एक्सप्लेन दिस वे. नाउ देयरफॉर ही टोल्ड व्हेन ही स्टार्ट इन्फ्लेटिंग बैलून, जब उन्होंने इन्फ्लेट करना शुरू किया बैलून को, तो पॉइंट जो मार्क बहुत क्लोजर लग रहे थे अभी तक हमारे पास, वो बहुत दूर दूर चले गए, राइट? सो सेम वे गैलेक्सीज के साथ भी यही हुआ. गैलेक्सीज वर वेरी क्लोज टू वन अनदर, बट लेटर ऑन इट स्टार्ट एक्सपेंडिंग देमसेल्फ, और वो दूर होते चले गए. दे आर मूविंग फ्रॉम वन अनदर वेरी फार ऑफ, राइट? जैसे बैलून में हुआ वैसा उन्होंने गैलेक्सीज का एग्जाम्पल दिया. सो ही ट्राई टू एक्सप्लेन विद द एग्जाम्पल, राइट? सो द डिस्टेंस बिटवीन दिस टू गैलेक्सीज आर ऑल्सो फाउंड इंक्रीजिंग. इसलिए उनको लगा कि गैलेक्सीज के बीच में डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है. तो विच थ्योरी ही ट्राइज टू एक्सप्लेन हियर दैट गैलेक्सीज आर एक्सपेंडिंग, यूनिवर्स इज एक्सपेंडिंग. तो दैट थ्योरी ही वॉन्टेड टू प्रूव, राइट? सो सेम वे हाउ गैलेक्सीज आर मूविंग फ्रॉम वन अनदर फार ऑफ, सेम वे यूनिवर्स इज ऑल्सो एक्सपेंडिंग. यूनिवर्स भी ऐसे ही एक्सपेंड हो रहा है जैसे आपकी गैलेक्सीज में एक्सपेंशन हो रहा है. So he wanted to prove this. Then he tried to find the distance in dono mein badh raha hai. Galaxies ke beech mein distance to badh raha hai, increase ho raha hai, right? In points mein bhi aapko balloon ke case mein dikhaya. Aur jab aap points mein expansion kar rahe hain to universe bhi to expand ho raha hai, wo cheez bhi to expand ho rahi hai. So this type of theory he tried to give in this. But to prove by balloon doesn't make anything. But this is not a facts. This is just an example which he tried to give. But galaxies, a universe is not like that. It's not a balloon. तो ये balloon नहीं है जो आप galaxies के साथ compare करेंगे. तो he tried to explain space between the galaxies increasing. Scientists को ये लग रहा था कि space भी expand हो रहा है. Right, but he is not able to explain the expansion of galaxies, how galaxies are expanding. That he is not able to explain in this theory. So the balloon example which he has given, maybe it's okay, but it's not, it's a partially correct, but not fully correct. Universe wise they are agreeing, but galaxy expansion, that they are not agreeing on us. So when people are not agreeing, so new theories will be definitely there in it. So new theories भी आएंगी, right? So this is a diagram of a single theory, that's a big bang theory, right? So I will explain what this big bang theory stands for, what big bang theory means for that. So big bang theory doesn't originate in one phase, it's having so many stages. Big bang theory की बहुत सारी ages हैं, और आपका universe कैसे develop हुआ होगा, कैसे बना होगा, that will take in this, right? यूनिवर्स का फॉर्मेशन कैसे हुआ होगा, प्लैनेट्स कैसे बने होंगे. सो फर्स्ट स्टेज व्हाट ही टोल्ड इन द बिगनिंग ऑल द मैटर्स, जिसने भी यूनिवर्स को बनाया है वो सारे एक ही जगह पे थे, एग्जिस्ट इन वन प्लेस. लाइक यू टेक स्मॉल स्मॉल टाइनी बॉल्स, यू आर कीपिंग एट वन प्लेस. तो सारा यूनिवर्स, जितने भी मैटर यूनिवर्स को बना रहे हैं, दे वर एट वन प्लेस एंड दे कॉल इट एज ए टाइनी बॉल्स. Right, means single atom was there, but they are very small, with a very small volume, and they have infinite temperature, but temperature was too much, right? Temperature was infinite. So, these tiny balls, mein volume to thoda tha, but temperature bahut zyada tha, aur bahut sari density thi isme, in balls mein. So, at the Big Bang, what exactly happened? First stage is tiny balls. In Big Bang, according to this theory, this tiny balls exploded. So they have very high density, infinity word use they have used, right?
So, when they explode, they explode violently according to Big Bang theory, right? So, this explosion was very heavy, very, very powerful. And that was the reason why there was a huge expansion of universe. That was the theory which he tried to explain. So, this theory is now accepted, right? This theory is accepted by maximum people now. So, Big Bang, this thing, बिग बैंग जो हमारे सोलर सिस्टम में हुआ होगा, इसकी एज भी हम लोगों ने बताई, दैट इज अराउंड 13.7 बिलियन ईयर्स. आज से 13.7 बिलियन ईयर्स सिस्टम में ऐसा कुछ हुआ होगा और ये एक्सपेंशन आज भी कंटिन्यू हो रहा है, राइट? एक्सपेंशन इज स्टिल कंटिन्यूइंग, इट्स नॉट गोइंग टू एंड. इसका एंड नहीं हो रहा है, राइट? आज भी ये चल रहा है. देन वॉट हैपन लेटर स्टेजेस, उसके बाद क्या होगा? जो एनर्जी एक्सप्लोजन में आई होगी, दैट कन्वर्टेड इनटू सम मैटर. एनर्जी कैन नॉट बी वेस्टेड, यू नो. एनर्जी तो एनर्जी रहेगी, तो दैट कैन बी यूटिलाइज इन सम मैटर. तो उसकी जगह एनर्जी की जगह मैटर हो गया. एंड दैट वाज रीजन व्हाई देयर वाज रैपिड एक्सपेंशन. इसके कारण लगातार एक्सपेंशन होता रहा और विद इन फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड आफ्टर द बैंग एक के बाद एक होता रहा, क्योंकि बहुत सारे टाइनी बॉल्स हैं, गैलेक्सीज भी बहुत सारी, तो उन्होंने सारी बॉल्स की तरह कंपेयर किया हुआ. और उसके बाद आफ्टर सम स्टेज व्हेन दे स्टार्ट एक्सपेंडिंग एंड एक्सप्लोजन कंटिन्यूड, दे स्टार्ट एक्सपेंशन. बट एट लेटर स्टेजेस दिस एक्सपेंशन स्लो डाउन. और जब स्लो डाउन हुआ इन थ्री मिनट्स, फर्स्ट थ्री मिनट्स फ्रॉम द दिस बिग बैंग इवेंट. बिग बैंग का मतलब होता है एक्सप्लोजन होना. एंड आफ्टर थ्री मिनट्स we come across with the first atom began to form. तो सारी गेम तो एटम मॉलिक्यूल्स की है, राइट? एवरीथिंग इज मेड अप फ्रॉम एटम एंड मॉलिक्यूल्स. सो ही टोल्ड दैट आफ्टर विद इन 3 लाख ईयर्स फ्रॉम बिग बैंग, जब ये बिग बैंग एक्सप्लोजन हुआ होगा और उसके बाद यूनिवर्स का एक्सपेंशन धीरे धीरे स्लो डाउन हो गया होगा और एनर्जी कन्वर्ट होगी मैटर में, तो वॉट एग्जैक्टली हैपन? टेम्परेचर जो बहुत ज़्यादा था उसमें, दैट हैज ड्रॉप्ड down 4500 Kelvin and it gives rise to atomic matter, and this atomic matter is only responsible for sun energy. So basically he tried to give in this way. After this what exactly happened in Big Bang? आपका जो universe है वो सारा transparent हो गया और expansion जो universe का है that is increasing in space. और यूनिवर्स में भी आपका इंक्रीज होता जा रहा है और गैलेक्सीज के बीच में गैप आता चला गया. सो दैट वाज अ थ्योरी विच ही ट्राइज टू गिव अबाउट बिग बैंग एंड ऑल. सो यू कम टू नो वन बाय वन पॉइंट यू हैव शुड नो. फर्स्ट स्टेज में क्या हुआ, सेकंड में क्या हुआ, थर्ड में क्या हुआ. देन देर वॉज अनदर व्यू विच हैज बीन गिवन बाय हॉयल, दैट इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ स्टडी स्टेट. एक रुकी हुई स्टेज के बारे में उन्होंने बात करने की बात की. जैसे अभी बात हो रही थी कि यूनिवर्स इज एक्सपैंडिंग, सो टोल्ड द यूनिवर्स टू बी रफली एट द सेम एट एनी पॉइंट. कभी भी आप देखेंगे यूनिवर्स एक्सपैंड नहीं करता, वो हमेशा एक ही जगह पे रहता है, राइट? एंड दैट वाज अ थिंग व्हिच ही हैज ट्राई टू गिव, नेवर चेंजेस, राइट? यूनिवर्स एक जगह पे ही है, जैसे आपको दिखता है वैसा ही. सो ही ट्राई टू गिव एविडेंस फॉर दिस. इफ ही सेइंग यूनिवर्स इज स्टडीज एट स्टडी स्टेट, देन ही हैव टू गिव एविडेंस. तो ही ट्राई टू गिव यू एविडेंस अबाउट द एक्सपैंडिंग यूनिवर्स एंड साइंटिफिक कंक्लूजन ही ट्राई टू टेक इट आउट, राइट? और मेनली ही ट्राई टू गिव द थ्योरी ऑफ स्टडी स्टेट, बट पीपल आर नॉट हैप्पी विद द थ्योरी विच ही हैज गिवन अबाउट, राइट? क्योंकि इससे पहले एक्सपेंडिंग यूनिवर्स का तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था, लेकिन पीपल आर नॉट हैप्पी. स्टिल दिस डिबेट इज गोइंग ऑन विद हाउ द यूनिवर्स हैज बीन फॉर्म, बिकॉज दिस इज जस्ट एन ऑब्जर्वेशन, नथिंग एल्स, राइट? तो आई टोल्ड यू एनर्जी हैज बीन कन्वर्टेड इनटू मैटर. सो अभी मैटर का क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूशन होगा मैटर का. और जो एनर्जी जो आपको दिखी थी अर्ली यूनिवर्स में, वो नहीं बाद में दिखी, राइट? और मैटर का डिस्ट्रीब्यूशन होना शुरू हो गया. स्टार्टिंग में वी फाइंड दैट व्हाट एग्जैक्टली वी फाइंड, क्योंकि आपके जो मैटर था उसमें आपका डेंसिटी में भी डिफरेंसेस थे. इनिशियल
जो डेंसिटी थी हर चीज़ की, मैटर की, वो अलग अलग थे। जब आपका डेंसिटी में डिफरेंसेस होंगे तो देर आर चांसेस देर विल बी डिफरेंस इन ग्रेविटेशनल फोर्स। इफ द थिंग इज डेंसर तो ग्रेविटेशन फोर्स विल बी आल्सो मोर। सो दैट वाज बेसिकली द आइडिया, राइट। जो ये मैटर है बॉल्स का, जो अभी बिग बैंग थ्योरी में हमने बताया था, उसमें डेंसिटी में डिफरेंसेस थे एंड दैट डिफरेंसेस कॉजेज अ डिफरेंस इन ग्रेविटेशन फोर्सेस। एंड ड्यू टू ग्रेविटी सो मच मटीरियल विच हैज़ बीन फ्लोटेड आउट ऑफ एक्सप्लोजन दे ऑल कम टुगेदर। तो सारा ये क्लोजर आ गया होगा, ऐसा उसका मानना था स्टडी स्टेट को बताने के लिए। एंड ड्यू टू दिस व्हाट हैपेंड व्हेन ऑल द मटीरियल्स वर टुगेदर, राइट, एंड हेयर हाउ डेवलपमेंट ऑफ गैलेक्सी विल बी देयर। तो ऐसे आपकी गैलेक्सीज का फॉर्मेशन हुआ होगा। तो गैलेक्सी, जब भी वेन एवर आई एम यूजिंग ए वर्ड गैलेक्सी, गैलेक्सी कंटेन लार्ज नंबर ऑफ स्टार्स, तो उसमें बहुत सारे स्टार्स होता है एज वी ऑलरेडी नो, राइट। एंड गैलेक्सी, वेन एवर आई एम यूजिंग वर्ड गैलेक्सी, इट कवर्स मेनली वास्ट डिस्टेंसेज। गैलेक्सी बहुत बड़ी होती है, राइट, और हम इसको मेजर किस में करते हैं, वी मेजर इन टू लाइट ईयर्स। तो गैलेक्सी, एक गैलेक्सी से दूसरी जगह को हम लोग मेजर लाइट ईयर्स के करते हैं, दैट्स यूनिट मेनली विच वी यूज टू मेजर गैलेक्सीज। एंड डायमीटर ऑफ इंडिविजुअल गैलेक्सी यू टेक, दैट कैन बी रेंज फ्रॉम 80,000 टू 150,000 लाइट ईयर। तो एक गैलेक्सी से दूसरी गैलेक्सी के बीच में डिस्टेंस इतना हो सकता है, डायमीटर इतना हो सकता है। सो दैट विल बी देयर विच हैज़ बीन गिवन। तो व्हाट एग्जैक्टली हैपन, गैलेक्सी हैज़ बीन फॉर्म्ड। नाउ देयर इज अ प्रोसेस इन अ गैलेक्सी विच हैज़ बीन स्टार्टेड। तो गैलेक्सी जब स्टार्ट हुई, वो इसके कारण फॉर्म हुई क्योंकि आपकी हाइड्रोजन गैस का एक्युमुलेशन बहुत हो गया था। मैंने आपको डस्ट पार्टिकल्स के बोला था, व्हाट द वर्ड डस्ट मींस है, इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ हाइड्रोजन एंड हीलियम। सो व्हेन गैलेक्सी स्टार्ट्स, व्हाई इट इज स्टार्टेड, ड्यू टू एक्युमुलेशन ऑफ हाइड्रोजन गैस, राइट, एंड दिस हाइड्रोजन गैस मेक अ वेरी लार्ज क्लाउड विच वी कॉल्ड नेबुला। सो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, नेबुला कुछ और नहीं होता, ये क्लाउड होता है। तो ये क्लाउड किसका बना, एक हाइड्रोजन का बना, और ये साइज इसका बढ़ता चला गया, नेबुला का, एक क्लाउड का साइज बढ़ता चला गया। उसके बाद थोड़े थोड़े से क्लम्प्स, राइट, एक छोटे छोटे से क्लम्प्स बनने ऑफ गैस के बनने लग गया, राइट, और टुकड़े, छोटे छोटे से टुकड़े बनने लग गए। तभी साइज इसका बढ़ता रहा, और इसके बाद ये जो क्लम्प्स थे, छोटे छोटे टुकड़े थे, ये भी बड़े होते चले गए और डेंस होते चले गए, और इनमें गैस भरी हुई थी, और इसने राइज दे दिया फॉर्मेशन ऑफ स्टार्स को। तो दैट गेव राइज टू फॉर्मेशन ऑफ स्टार्स, राइट। एंड दिस फॉर्मेशन ऑफ स्टार मेनली इट्स नॉट न्यू वेन एवर, बट वी आर यूजिंग एंड एनीथिंग इन ज्योग्राफी। तो हम लोग 5 to 6 million year, billion year, दिस वेरी कॉमन वर्ड विच वी यूज इन ज्योग्राफी। तो फॉर्मेशन ऑफ स्टार्स टू बी बिलीव्ड अराउंड, दैट हैज बीन फॉर्म्ड अराउंड 5 to 6 billion years ago, ऐसा हमारा मानना है। सो लाइट ईयर मेनली अगर हम मेजर करते हैं, अगर डिस्टेंस मेनली गैलेक्सी का हम लोग मेजर करते हैं, तो लाइट ईयर में मेजर करते हैं ना, विच आई टोल्ड यू ऑलरेडी, राइट। सो मेनली लाइट ईयर इज अ डिस्टेंस, नॉट ऑफ टाइम, इट्स अ डिस्टेंस। टाइम से इसका कुछ लेना देना नहीं है। मेनली पीपल आर कंफ्यूज विद दैट गैलेक्सीज का डिस्टेंस को मेजर कर रहा है, टाइम को मेजर नहीं कर रहा है। एंड वी नो ऑलरेडी लाइट ट्रेवल्स एट द स्पीड ऑफ अराउंड 300,000 किलोमीटर सेकेंड, राइट, किलोमीटर सेकेंड, इतनी तेज आपकी लाइट ट्रेवल करती है। सो डिस्टेंस ऑफ लाइट विल ट्रेवल इन 1 year टेकन टू बी 1 light year। जितना टाइम लाइट को लगेगा ट्रेवल करने में 1 साल में, उसको हम 1 light year मानते हैं। तो दैट ऑल्सो कीप दिस इन माइंड, दिस इज ऑल्सो वेरी गुड क्वेश्चन विच कैन बी आस्क। सो व्हाट इज इन 1 light year, लाइट विल ट्रेवल इन 1 year इज टेकन टू बी 1 light year, राइट। सो दैट्स, सो इट इज ऑलमोस्ट इक्वल टू, इट्स ऑलमोस्ट इक्वल टू 9.461 into 1012 किलोमीटर, ये इसके बराबर होती है। तो आपको ये भी याद रखना पड़ेगा थोड़ा बहुत,
सो द मीन डिस्टेंस बिटवीन सन एंड अर्थ, अब क्योंकि लाइट ईयर में हम मेजर कर रहे हैं, 1,495,980,000. सो दैट्स द मेन डिस्टेंस बिटवीन अर्थ एंड सन. हम ऐसे मेजर करते हैं सन और अर्थ का डिस्टेंस, और डिफरेंट प्लैनेट्स का भी अगर डिस्टेंस हमको देखना है तो हम लोग ऐसे ही करते हैं. तो अगर लाइट ईयर में देखें तो हम लोग देखते हैं कि लाइट सन से अर्थ में कितने देर में पहुंचती है. इट इज़ ऑलमोस्ट 8.311 मिनट्स ऑफ अ ईयर. सो दैट इज़ द बेसिक डिस्टेंस बिटवीन सन एंड अर्थ. अब आपका ये सन भी बन गया, गैलेक्सी भी बन गया, है ना, और आपका यूनिवर्स भी बन गया. नाउ विल बैक टू द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, बिकॉज वी आर लिविंग ऑन प्लैनेट, सो सर्टनली वी हैव टू थिंक अबाउट प्लैनेट. सो दिस आर टू बी कंसिडर्ड द स्टेजेस, डिफरेंट स्टेजेस में आपके प्लैनेट्स का फॉर्मेशन हुआ होगा. मेनली इफ यू सी स्टार आर लोकलाइज लंप ऑफ गैस. अगर मैं ये बोलूँ स्टार एक जगह पर रुके हुए हैं और लोकलाइज है, इनमें गैस से भरे हुए हैं, एक नेबुला है जो जिसमें डस्ट पार्टिकल है, हाइड्रोजन है, हीलियम है, उससे बने हुए हैं, ऐसा हम अगर बोलें स्टार्स को. और ग्रेविटेशन पुल मैंने बोला था डिफरेंट डेंसिटीज़ के कारण ग्रेविटेशन पुल भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट होगा. तो ये ग्रेविटेशन जो फोर्स होता है इन लम्स में, छोटे छोटे टुकड़ों में, इसके कारण क्या होता है, इसका फॉर्मेशन हो जाता है आपका क्लाउड का कोर, जो सेंट्रल पार्ट है क्लाउड का, उसका फॉर्मेशन होता है. ये लम्स आपस में मिल जाते हैं एंड देन दे फॉर्म अ कोर टू द गैस क्लाउड, राइट. और उसके बाद वी कम अक्रॉस विद अ ह्यूज, जब छोटे छोटे टुकड़े जुड़ जाएंगे तो इट बिकम अ ह्यूज रोटेटिंग डिस्क ऑफ गैस. तो एक बहुत बड़ा साइज में डिस्क गैस का बन जाएगा और डस्ट का बन जाएगा, और वो जो है वो गैस कोर के आसपास घूमने लग जाएगा, रोटेट करने लग जाएगा, राइट. और ये आपको पहली स्टेज में मैंने बताया. सेकंड स्टेज में क्या होता है, जो आपका गैस क्लाउड है उसमें कंडेंसेशन प्रोसेस शुरू होता है, और जो मैटर होता है कोर में वो छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स में कन्वर्ट हो जाता है, राइट. वो छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स में कन्वर्ट हो जाता है और आपका एक स्मॉल छोटे छोटे से राउंडेड ऑब्जेक्ट्स बनने लग जाता है. वो कौन से प्रोसेस होते हैं, ये होता है कोहेजन. कोहेजन का मतलब है चिपकना, और इसको हम लोग कहते हैं प्लैनेटिसिमल्स. प्लैनेटिसिमल मींस प्लैनेट बनने से पहले की स्टेज. तो जब ये छोटे छोटे क्लम्प्स आपस में मिल जाते हैं तो दे फॉर्म प्लैनेटिसिमल्स, राइट. एंड उसके बाद धीरे धीरे ये लार्ज बॉडी बनने लग जाती है थ्रू द प्रोसेस ऑफ कोलिजन एंड ड्यू टू ग्रेविटेशन अट्रैक्शन. जो छोटे छोटे लम्प थे उनको ग्रेविटी पुल कर लेती है, और उसके बाद ये मटेरियल आपस में स्टिक कर जाते हैं. ये सारे जो मटेरियल थे वो सब इकट्ठे हो जाते हैं. मेनली इफ यू सी प्लैनेटिसिमल आर लार्ज नंबर ऑफ स्मॉलर बॉडीज. व्हेन एवर आई एम यूजिंग द वर्ड प्लैनेटिसिमल्स आई एम टॉकिंग इट्स मेनली लार्ज नंबर ऑफ स्मॉलर बॉडीज. छोटे छोटे बॉडीज के बना हुआ होता है ये, बिकॉज इट्स द फर्स्ट स्टेज ऑफ फॉर्मिंग अ प्लैनेट. लास्ट स्टेज व्हेन वी सी, अभी प्लैनेट्स का फॉर्म नहीं हुआ, अभी प्लैनेटिसिमल बने हैं, ओरिजिन ऑफ प्लैनेट्स शुरू हुआ है. तो बाद में जो ये लार्ज नंबर ऑफ स्मॉल प्लैनेटिसिमल थे, ये एक फॉर्म करते हैं एक बहुत बड़ी बॉडी को, छोटे छोटे टुकड़े, और उसके बाद ये प्लैनेट्स का फॉर्मेशन हो जाता है. सो दिस इज द होल स्टेजेस बट हाउ दे टोल्ड अबाउट हाउ द प्लैनेट्स हैव बीन देयर. तो ये तो प्लैनेट्स की बात हो गई. नाउ वी हैव अनदर कॉन्सेप्ट दैट इज अबाउट सोलर सिस्टम. वेन एवर आई एम यूजिंग द वर्ड सोलर सिस्टम आई एम ऑलवेज टॉकिंग अबाउट वी हैव 9 प्लैनेट्स, बट नाउ इट इज नॉट देयर लाइक दैट. सम प्लैनेट्स हैव नॉट बीन कंसिडर्ड एज अ प्लैनेट्स, लाइक प्लूटो वी डोंट कंसिडर इट्स अ प्लैनेट. सो देयर इज ऑलवेज सो मेनी थ्योरीज कमिंग अप व्हाई इज इट सो, राइट. सो वी हैव अ 10th प्लैनेट ऑल्सो विच इज़ कमिंग अप. उसका नाम UB313 है. इसको भी रिसेंटली देखा गया. तो सोलर सिस्टम में बहुत कुछ चलता रहता है, राइट. इसको रिसेंटली हमने देखा है. देन वी हैव मेनली नेबुला, तो ऑलरेडी आई टोल्ड यू क्लाउड बन गया था, वो तो मैंने बता ही दिया था आपको. हमारा सोलर सिस्टम जो है उसका भी फॉर्मेशन उसी टाइम पे हुआ जब हमारे प्लैनेट्स का हुआ, राइट. और बना होगा, उसके बाद कई जगह कोलैप्स भी हुआ होगा. एंड देन वी हैव
इसका कूर फॉर्मेशन, इसका सेंट्रल पार्ट भी बना होगा, और ये जो उसका कूर पार्ट है, जो उसका सेंट्रल पार्ट है सोलर सिस्टम का, वो 5 से लेकर 5.6 बिलियन ईयर्स है, वो ऐसा कुछ हुआ होगा सोलर सिस्टम जब हमारा बना होगा, और प्लैनेट्स को अराउंड 4.6 बिलियन ईयर्स अगो बना होगा। तो इसका मतलब सोलर सिस्टम आपका पहले बना है, बाद में आपका प्लैनेट्स बनाया, राइट? सो दैट इज द थ्योरी विच हैज बीन गिवन। सो अवर सोलर सिस्टम, एन एवर आई यूजिंग अवर सोलर सिस्टम, इट व्हाट इट एग्जैक्टली कंटेन्स, सोलर सिस्टम में होता क्या? वी हैव सन, वी हैव 9 प्लैनेट्स, वी हैव 63 मून्स। वेन एवर आई एम टॉकिंग अबाउट मून्स, आई एम टॉकिंग अबाउट सेटेलाइट्स, राइट? वी हैव मिलियन ऑफ स्मॉलर बॉडीज, लाइक वी कम अक्रॉस विद एस्ट्रॉइड्स, राइट? मैं बाद में बात करूंगा व्हाट दिस एस्ट्रॉइड मीन्स एंड व्हाट दिस कॉमेट्स मीन्स। सो इट कंसिस्ट ऑफ लॉट ऑफ थिंग्स लाइक दैट, राइट? देन वी हैव ह्यूज क्वांटिटी ऑफ डस्ट ग्रेन्स, मेनली वी कम अक्रॉस इन सोलर सिस्टम लाइक दैट। तो हमारे को कई गैसेज भी मिलते हैं। सो वी हैव आउट ऑफ दिस 9 प्लैनेट्स, वी कैन नेम इट, वन इज मर्कुरी, वन इज वीनस, वन वी अर्थ, देन वी हैव मार्स। दिस आर कॉल्ड इनर प्लैनेट्स बिकॉज दे आर क्लोजर टू सन, राइट? दे लाई बिटवीन द सन, राइट, एंड द बेल्ट ऑफ वेरी मेजर प्लैनेट्स, राइट? इसीलिए इनको इनर प्लैनेट्स का नाम भी हम लोग देते हैं। एंड अदर 5 प्लैनेट्स आर कॉल्ड द आउटर प्लैनेट्स। ये 4 तो मैंने इनर प्लैनेट्स बोल दिए, बाकी जो 5 प्लैनेट्स हैं दे आर कॉल्ड आउटर प्लैनेट्स, राइट? सो फर्स्ट 4 आर कॉल्ड टेरेस्ट्रियल। जो इनर प्लैनेट्स का नाम मैंने लिया है उनको हम लोग टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स भी बोलते हैं। इसका मतलब है, टेरेस्ट्रियल का मतलब है अर्थ जैसे, सिमिलर, राइट? और सेम वे वी हैव अनदर थिंग। सब्सक्राइब नाउ एंड प्रेस द बेल आइकन, नेवर मिस एन अपडेट।